नमस्कार दोस्तों, हम बात करेंगे आंसर की आने के बाद यूपी ट्रिपल एस सी जूनियर असिस्टेंट फाइनल जो है टाइपिंग के लिए आपका क्या कट ऑफ रहने वाला है। तो दोस्तों आंसर की आपने मिला लिया होगा, काफ़ी समय हो गया है आंसर की आए हुए भी। तो दोस्तों आपका क्या स्कोर बनना है आपको कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखना है। और आंसर की आने के बाद सबकी हालत ख़राब है और सभी का स्कोर घटा है, तो इसलिए टेंशन ना लें, कट ऑफ इतना अधिक नहीं रहने वाला है। तो हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे इसके टाइपिंग के कट ऑफ के बारे में और साथ ही साथ में रिजल्ट के बारे में भी हम चर्चा करेंगे और पर पार्ट किस किस पार्ट में कितना कितना एवरेज रहा है अभ्यर्थियों का। और आपका पर पार्ट गुड स्कोर अगर इतना है तो आप 100% टाइपिंग के लिए जाने वाले हैं, इसलिए टाइपिंग बहुत ज़बरदस्त करनी है आपको और साथ ही साथ में तैयारी भी करते रहना है। और जितने भी भाई बहन अगर हमारे न्यू भर्ती वाले 3851 वाले अगर देख रहे हैं तो बस उनसे भी कहना चाहते हैं कि जो आंसर किया ही है इसको देख लीजिएगा, आप क्वेश्चन पेपर को देखिएगा और एक सबक लीजिएगा कि आने वाले समय पर यूपी ट्रिपल एस सी किस टाइप का पेपर देने वाला है। तो ये जो पेपर रहा है आपका जूनियर असिस्टेंट का, बहुत ही कैड़ा पेपर है। आंसर की भी हमने देखी है, मास्टर आंसर की आई है आपकी। तो वास्तव में कोई किसी भी पार्ट में देख लीजिएगा, सभी पार्ट में भैया बिल्कुल ये नहीं कह सकते कि कुछ भी ऐसा दिया हो जो आपने ऐसा ही मतलब कहने को बिल्कुल हल्का फुल्का कुछ नहीं था। हर क्वेश्चन तोड़ मोड़ के बिल्कुल बनाया गया था और क्वेश्चन को ज़बरदस्ती का भारी बनाया गया, टफ बनाया गया। तो दोस्तों अगर हम बात करें वैकेंसी की तो 1262 वैकेंसी है आपकी और एग्ज़ाम जो दिया है ना वो 21,900 अभ्यर्थियों ने एग्ज़ाम दिया है, लगभग 900 कुछ अभ्यर्थी। तो 21,900 50% लगभग ने एग्ज़ाम दिया है। और जो आपके टाइपिंग के लिए मान कर चले कि 8 गुना तो ये हर हालत में आपको बुलाने वाले हैं। 8 गुना अगर देखे जाए तो 10,000 कुछ अभ्यर्थी ये टाइपिंग के लिए बुलाने वाले हैं। तो आप देख लीजिएगा 21,000 में से 10,000 समथिंग के बुलाने वाले हैं, तो लगभग 50% के आसपास, मतलब इसका आधे अभ्यर्थी तो इसमें टाइपिंग में आने वाले हैं। पेपर की बात बताएं तो पेपर वास्तव में बहुत ही टफ था। आप किसी जो है आपके भाई बहन या जो भी कोई बड़े लेवल की तैयारी कर रहा है आप उनको भी दिखा दीजिएगा पेपर। वास्तव में पेपर बहुत ही घुमा फिरा कर कठिन था पेपर। तो अब यूपी ट्रिपल एस सी का पैटर्न बदल रहा है, हमने वीडियो री एग्ज़ाम भी देखे थे और आपका पेपर भी देखा है। वास्तव में इन्होंने बिल्कुल ही चेंज कर दिया है पूछने का सिस्टम। अब जो है डीपली नॉलेज की ज़रूरत है। तो दोस्तों अगर हिंदी में हमने जो अब तक देखा है, अभ्यर्थियों से बात की है, तो वे बता रहे हैं जी 5 से 8 नंबर का हमारा अंतर आया है। जो हमने आंसर की जो अदर जो कोचिंग होते हैं उनके द्वारा जो आंसर की बनाई गई थी और हमारे जो हमने जो मिलाया था, अब जो फाइनल आंसर की आई है आयोग की, मतलब जो आंसर की आई है, इससे 5 से 8 क्वेश्चनों तक का अंतर हुआ है स्कोर में। तो दोस्तों हिंदी की बात करें, हिंदी में जो एवरेज दिखाई दिया है वो 15, 16, 17, 18 इसके आसपास ही दिया है। और अगर आपका इस पार्ट में 18 प्लस है तो बड़ा बढ़िया स्कोर है, आप चिंता ना करें। रीजनिंग के 15 क्वेश्चनों में से भी 7, 8, 9, 7, 8, 9, 7, 8, 9 इसके आसपास ही रहा है एवरेज। और अगर 9 प्लस आपका रीजनिंग में है तो बहुत ज़बरदस्त आपका स्कोर है इसमें। सामान्य जानकारी के 20 क्वेश्चनों में से 8, 10, 8, 10, 8, 9, 10, 8, 9, 10 इसके आसपास ही किया है अभ्यर्थियों ने कट पिट कर। और 10 प्लस तो बहुत ही कम है। अगर इतने प्लस हो तो हमें कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखना है आपको। और कंप्यूटर में भी 6, 7, 8, 6, 7, 8, 9, 10 इसके आसपास ही रहा है, ज़्यादा नहीं है। अगर इस पार्ट में भी अगर आपका 8 प्लस है तो बहुत बढ़िया स्कोर है। उत्तर प्रदेश स्पेशल में 20 क्वेश्चनों में भी 9, 10, 11, 9, 10, 11, 12 इसके आसपास ही रहा है, क्योंकि आसान इन्होंने कुछ पूछा ही नहीं है। अभ्यर्थियों ने गलत भी किया है, नेगेटिव मार्किंग 1/4 की थी। तो अगर इस पार्ट में आपका 12 प्लस है तो हमें स्कोर जरूर लिखना है। अधिकतर हमने एवरेज देखा है 50, 52, 55, 50, 52, 55 के जो है अंदर ही रहे हैं। तो हो सकता है थोड़ा बहुत खतरा हो, लेकिन 55 प्लस भैया किसी भी कैटेगरी के हो आप सेफ हैं। अब हम बात करें जो आपकी टाइपिंग के लिए जो कट ऑफ है, हम इस पर चर्चा कर लेते हैं। अगर आप जनरल कैंडिडेट हैं, ओबीसी कैंडिडेट हैं और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट हैं,
अगर आपका 55 प्लस है ना, 55 या 55 प्लस, तो 100% आपको टाइपिंग के लिए बुलाया जाने वाला है। बस आपको गलती नहीं करनी है, टाइपिंग ज़बरदस्त कर लेनी है, समय आपके पास है। अब बात करें हम फीमेल जितने भी हमारी बहनें हैं, इनका जो देखिएगा बहुत पेपर टफ था, आसान नहीं था इतना स्कोर निकालना। इसमें 52 प्लस अगर आपका है तो 100% आपको टाइपिंग के लिए बुलाया जाएगा। एससी कैटेगरी में 50 प्लस पर बिल्कुल सेफ हैं, और एसटी में 45 प्लस, और एक्स सर्विसमैन पीएच वगैरह में भी लगभग मानकर चलिएगा 45 के आसपास रहेगा, 42-45 के आसपास ही आपका रहने वाला है, क्योंकि संख्या इतनी अधिक नहीं है, स्कोर सभी का डाउन है। इतना आसान था नहीं पेपर करना। अगर इतना प्लस है तो मानकर चलिए आपका चयन होने वाला है। लगभग सभी का स्कोर घटा है इस आंसर की से, पर पार्ट सब में स्कोर बहुत बेकार रहा है अभ्यर्थियों का, तो इसलिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं। इतना प्लस है तो अपनी टाइपिंग करेंगे ज़बरदस्त ढंग से। और हम आपसे फिर बता रहे हैं, अपना टाइपिंग करते रहें, पढ़ाई भी करते रहें साथ साथ में। और अगर आपने पैट 2023 आवेदन किया है तो उसको भी आप सीरियस होकर एग्ज़ाम दें। अपना स्कोर ज़रूर लिखें, आपका क्या स्कोर है, प्लीज़ स्कोर ज़रूर लिखें, स्कोर ज़रूर लिखें। और इस बार से हमारी प्रार्थना है कि आपका इस बार टाइपिंग के लिए ज़रूर आए और आपका फाइनल सिलेक्शन भी हो। अगर आप हमारे चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।